नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त प्रदीप कुमार बांगड़े। आपका इस कार्यक्रम में स्वागत है, जिस कार्यक्रम का नाम है आपके अनुरोध पर। दोस्तों, आपके अनुरोध पर आज मैं आपको बताऊंगा थायराइड, टॉन्सिल, कब्ज, इन सब का घरेलू उपचार। बिल्कुल आपके घर के आसपास रहने वाली ऐसी चीज़ों से मैं आपको बताऊंगा, बिल्कुल 100% ठीक हो जाएंगे। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो आपसे अनुरोध है कि आप इसे लाइक करें। वीडियो के नीचे एक रेड कलर का बटन है, उसे दबाकर सब्सक्राइब करें। बाजू में एक बेल है, उसे भी दबाएं ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूं वो सबसे पहले आप तक पहुंचे। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल को पहले सब्सक्राइब कर चुके हैं तो मैं आपका दिल से शुक्रिया अदा करता हूं, धन्यवाद करता हूं, आपका अभिनंदन करता हूं कि आप मेरे चैनल को ध्यान से सुन रहे हैं, देख रहे हैं। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करें। फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, ट्विटर, किसी से भी कर सकते हैं और अपने चाहने वालों को लाभ पहुंचा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, थायराइड, टॉन्सिल, कब्ज का घरेलू उपाय इसके बारे में बता देता हूँ। दोस्तों, हर दवा को मैं 3 बार बोलूँगा ताकि आप आसानी से लिख सकें। कापी और पेन उठा लीजिए ताकि आप लिख सकें। त्रिकुट चूर्ण 50 ग्राम, त्रिकुट चूर्ण 50 ग्राम, त्रिकुट चूर्ण 50 ग्राम। त्रिकुट चूर्ण आप घर में भी बना सकते हैं, इसके ऊपर मैंने वीडियो बनाया, वो आप देख सकते हैं। या फिर आप बाज़ार से भी खरीद सकते हैं, रेडीमेड आपको मिल जाएगा। किसी भी आयुर्वेदिक दुकान में जाएंगे तो त्रिकुट चूर्ण मिल जाएगा, वो ले लें। बहेड़ा चूर्ण, ये भी आप घर में बना सकते हैं। बहेड़ा चूर्ण 20 ग्राम, बहेड़ा चूर्ण 20 ग्राम, बहेड़ा चूर्ण 20 ग्राम। ये आप बाज़ार से भी ले सकते हैं और बना लें घर में तो ज़्यादा अच्छा है। प्रवाल पिष्ठी 10 ग्राम, ये आपको बाज़ार से लेना होगा। प्रवाल पिष्ठी 10 ग्राम, प्रवाल पिष्ठी 10 ग्राम, प्रवाल पिष्ठी 10 ग्राम। तो प्रवाल पिष्ठी आपको बाज़ार से लेना होगा। तो मैंने आपको मात्रा बता दी, अब इसको सेवन करने की विधि बता देता हूँ ताकि आप आसानी से जो है इसको ले सकें। सब चूर्ण को अच्छी से मिला के रख लें, अच्छी से मिलाना है इन लोगों को। वैसे व्यक्ति जो होता है, यानी जो जवान व्यक्ति, वो 1 ग्राम की मात्रा चूर्ण ले सकता है प्रातः और सायं खाली पेट। जी हाँ, प्रातः और सायं खाली पेट, यानी सुबह और शाम खाली पेट लेना है। कैसे लेना वो बता देता हूँ मैं इसको। शहद के साथ लेना है, अगर शहद नहीं है तो गुनगुने पानी के साथ आप ले सकते हैं। तो 1 ग्राम लेना है वयस्क व्यक्ति को। निरंतर सेवन करने से जो है आपके थायराइड जो है बहुत आपको लाभ मिलेगा। थायराइड में, कब्ज में फ़ायदा होगा, और जैसे कि मैंने आपको बताया कफ में बहुत फ़ायदेमंद है। बच्चों में जो टॉन्सिल की समस्या होती है वो दूर हो जाएगी। श्वास व कफ रोग में बहुत लाभप्रद होगा। तो देखा दोस्तों, इतनी छोटी सी दवाई है और लेकिन इसके लाभ जो है इतने ज़बरदस्त है। तो इसको जो है आप ज़रूर लें अगर आप इस बीमारी से पीड़ित हैं तो बहुत ही बढ़िया दवा है। लेने के समय बता दिया हूँ मैं कब लेना है आपको, और कौन कौन से चूर्ण है वो भी बता चुका हूँ। फिर से एक बार आपको बता देता हूँ ताकि आपके दिमाग में बैठ जाए। त्रिकुट चूर्ण 50 ग्राम, त्रिकुट चूर्ण 50 ग्राम, बहेड़ा चूर्ण 20 ग्राम, बहेड़ा चूर्ण 20 ग्राम, बहेड़ा चूर्ण 20 ग्राम, प्रवाल पिष्ठी 10 ग्राम, प्रवाल पिष्ठी 10 ग्राम, प्रवाल पिष्ठी 10 ग्राम। ये चूर्ण आप ले सकते हैं, बाज़ार से मिल जाएगा, या फिर आप घर में बना सकते हैं। तो इन सबको अच्छे से मिला के जो है 1 ग्राम की मात्रा जवान व्यक्ति को लेना है। जो एकदम जवान हो उन लोगों के लिए 1 ग्राम है, और बाकी आप उम्र के हिसाब से कम ज़्यादा आप जो है किसी डॉक्टर परामर्श से ले ले तो ज़्यादा बेहतर होगा। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको जो जानकारी थी वो ज़रूर अच्छी लगी होगी। तो इसी के साथ अपने दोस्त प्रदीप कुमार बांगड़े को इस कार्यक्रम से जाने की इजाज़त दीजिए। नमस्कार, जय हिंद।